हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गेमर बॉयज़ में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत वेलकम करूंगा मैं। फ्रेंड्स, आज फिर से एक और गेम मैं आपके लिए लेके आया हूं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही कार रेसिंग गेम ही है वो। तो क्रैश गेम है, उसमें आप कार को आपको डैमेज करनी होती है। तो फ्रेंड्स, हर स्टेज हर लेवल पे आपकी कार भी चेंजिंग होती है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग गेम है। मैं कहूँगा आपको इसको एक बार प्ले जरूर करना चाहिए फ्रेंड्स। ओके, एंड प्ले के साथ आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो के नीचे आपको एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन मिलेगा जो आपको स्क्रीन पे राइट साइड पे अप में दिख रहा है। ओके, तो उस पर आपको सिंपली एक क्लिक करना है, क्योंकि आपका एक क्लिक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब के पास आपको एक बेल आइकन मिलेगा, घंटे का आइकन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उससे आपको हमारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और आप न्यू गेम्स की जानकारी सबसे पहले पा सकोगे। ओके फ्रेंड्स, तो आज का जो हमारा गेम है हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं। उसका नेम आपके सामने अभी स्क्रीन पे आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं।